हाय व्यूअर्स, PakWheelz एंड यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद करता हूँ। आज की हमारी वीडियो न्यू हॉलैंड गाजी ट्रैक्टर जो कि 2013 मॉडल है और फॉर सेल है, इसके बारे में चलिए स्टार्ट करते हैं। ट्रैक्टर की फर्स्ट पिक्चर जो आपको नज़र आ रही है, टायर बिल्कुल नए हैं, बिल्कुल नई हालत में है। ट्रैक्टर यूज कार है, नेट टू नेट जेन्युइन है। इसकी कीमत 8,95,000 रुपये है। खैबर पाखतूनख्वा में ये खड़ी है। टायर बिल्कुल नए हैं, नट टू नट जेन्युइन है, सारे कागजात इसके बराबर हैं। 8,95,000 की कीमत है। न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर पावर स्टीयरिंग के साथ आती है। आप पिक्चरों में उसको अच्छी तरह देख सकते हैं, कोई काम वगैरह इसमें नहीं है। तो ये गाड़ी अगर आपको चाहिए तो हमारे चैनल की ऑनर का नंबर डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, आप उससे रब्ता करके गाड़ी ले सकते हैं। 8,95,000 रुपये इसकी कीमत है। खैबर पख्तूनख्वा सवारी में ये खड़ी है। हमारी वीडियो पसंद आने से लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर देना भूलिए। न्यू हॉलैंड पावर स्टीयरिंग आज ये ट्रैक्टर जो कि फॉर सेल है, ये अभी भी अवेलेबल है। मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ।